अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब भाई कैसे हो? ठीक हो? तो वैसे ठीक है। मैं मोहम्मद शान अली बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से और आज आया हूँ मदरसा मंडी बावल नगर चिश्तिया के करीब। ये देखो, सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी। ये 5 फ़ीमेलें खड़ी हुई हैं, ये 5 फ़ीमेलें खीरी हैं, पाँचों की पाँचों माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी में है सारी की सारी। जिस भाई को चाहिए ना इंशाल्लाह मेरा नंबर पर रब्ता करें 0341 625 7081। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी। ये देखें 5 फ़ीमेलें हैं, इनमें से एक प्रेगनेंट है, बाकी खाली है। माशाल्लाह अच्छी बकरियाँ, बड़ी प्यारी खूबसूरत है। माशाल्लाह अच्छी बकरियाँ हैं, 5 बकरियाँ। जिस भाई को चाहिए ना इंशाल्लाह मेरे नंबर पे अभी रब्ता कर सकता है, क्योंकि अभी मैं मंडी में खड़ा हूँ और इस टाइम मिल सकती हैं पाँचों की पाँच इकट्ठे इंशाल्लाह। इनकी 22 हज़ार प्राइस है। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी। एक प्रेगनेंट है, 4 खाली है, एक प्रेगनेंट है।